हाउ टू फिक्स सैमसंग M12 नोटिफिकेशन साउंड प्रॉब्लम। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का तिकराज यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों अगर आपको नोटिफिकेशन साउंड प्रॉब्लम है आपके सैमसंग M12 में, तो आज के इस वीडियो को दोस्तों आप पूरा ज़रूर देखेगा। मैं आपको शो करके बताऊंगा कैसे आप नोटिफिकेशन साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं अपने डिवाइस में। ठीक है, तो बेसिकली दोस्तों यहाँ पे अगर आपको कोई ऐप में प्रॉब्लम आ रहा है नोटिफिकेशन साउंड का, तो उसके लिए दोस्तों मैं आपको अलग से भी सॉल्यूशन दूंगा। सारे साथ दोस्तों मान लीजिए आपके डिफ़ॉल्ट नोटिफिकेशन काम नहीं कर रहा है, ठीक है, डिफ़ॉल्ट नोटिफिकेशन साउंड, तो उसका भी मैं आपको अलग से ही सॉल्यूशन देने वाला हूँ। तो वीडियो के साथ अंत तक बने रहिए। सारे साथ दोस्तों अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए आप बेल आइकन को भी क्लिक करें ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट मिल सके। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर उसका लिंक मिल जाएगा। ठीक है, और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्विटर पर फॉलो करके मैसेज करें। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आपको जो प्रॉब्लम आ रहा है नोटिफिकेशन साउंड का, ठीक है, तो बेसिकली दोस्तों आप अगर नोटिफिकेशन साउंड को अच्छी तरीके से सेट करते हैं, जाइए आप अपने सेटिंग पर, साउंड एंड वाइब्रेशन पे जाइए, यहाँ पे साउंड ऑप्शन को सेलेक्ट कर लीजिए साउंड मोड पे। ठीक है, उसके बाद वाइब्रेट वाइल ड्रिंकिंग को ऑन कर लीजिए एंड देन नोटिफिकेशन साउंड के अंदर पे जाइए, कोई भी एक नोटिफिकेशन साउंड सेलेक्ट कर लीजिए। ठीक है, नोटिफिकेशन साउंड सेलेक्ट करने के बाद उसके वॉल्यूम पर जाए। वॉल्यूम दोस्तों यहाँ पे इंक्रीज़ होना चाहिए आपका रिंगटोन वॉल्यूम। ठीक है, साथ ही साथ नोटिफिकेशन वॉल्यूम यहाँ पे इंक्रीज़ होना चाहिए। तो इस प्रकार से आपको यहाँ पे सेट करना होगा, उसके बाद प्रॉब्लम खुद ब खुद सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, तो ये कर दीजिए। अगर दोस्तों आपका एप्लीकेशन पे प्रॉब्लम आ रहा है तो सबसे पहले प्ले स्टोर में जाके उस ऐप को अपडेट करें। ठीक है, उस ऐप को अपडेट करने के बाद उसके सेटिंग पर जाए। सेटिंग पर जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको ऐप्स पर जाना है। ठीक है, तो सारे ऐप आपको यहाँ पे खोल के मिल जाएगा। तो यहाँ पे मान लीजिए कोई एक एप्लीकेशन, ठीक है, जैसे कि व्हाट्सएप हो गया, तो यहाँ पर हम व्हाट्सएप सेलेक्ट करते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आपको मिलेगा इस प्रकार का ऑप्शन, नोटिफिकेशंस पे जाइए, इस ऑप्शन को डिसेबल करके इनेबल कीजिए। अगर डिसेबल है तो डायरेक्ट इनेबल कीजिए, अगर इनेबल ही है तो एक बार डिसेबल करके इनेबल कीजिए। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे शो नोटिफिकेशन, ग्रुप नोटिफिकेशन, सारे के सारे सेटिंग्स को आप एक बार चेक कीजिए। ऑन है तो डिसेबल करके दोबारा से ऑन कीजिए, ऑफ़ करके ऑन कर दीजिए सारे नोटिफिकेशंस को। उसके बाद इन ऐप नोटिफिकेशन सेटिंग पर जाइए, कॉन्वर्सेशन टोन यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है, नोटिफिकेशन टोन आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। उसके बाद दोस्तों आपको यूज़ हाई प्रायोरिटी नोटिफिकेशन सेटिंग को भी सेलेक्ट करना है एंड देन दोस्तों आप यहाँ पे और भी सेटिंग्स कर सकते हैं। ग्रुप नोटिफिकेशंस, रिंगटोन, सारे सेटिंग्स सेट करने के बाद जाके दोस्तों आपका जो यहाँ पे प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, अभी दोस्तों यहाँ पे मान लीजिए आपने सारे सॉल्यूशन करके देखा, प्रॉब्लम सॉल्व हो गया तो ठीक है, लेकिन प्रॉब्लम अगर सॉल्व नहीं हो रहा है तो स्क्रॉल डाउन करते हुए जाए। ठीक है, यहाँ पे आपको मिलेगा जनरल मैनेजमेंट, रीसेट में जाइए, रीसेट ऑल सेटिंग पर क्लिक करके सारे सेटिंग्स को एक बार रीसेट करके देखिए। सारे सेटिंग्स जैसे रीसेट होगा आपका प्रॉब्लम भी उसी वक्त सॉल्व हो जाएगा। साथ ही साथ सॉफ्टवेयर अगर आपने अपडेट नहीं किया है तो सॉफ्टवेयर को भी अपडेट करें। सॉफ्टवेयर अपडेट करने से भी दोस्तों इस तरीके का जो इशू है फिक्स हो जाते हैं। उम्मीद करते वीडियो आपको पसंद आया होगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।